क्या आपके बच्चे को भी बार बार सर्दी खांसी होते रहती है? अगर ऐसा है तो इन 3 दवाइयों से आज आपको मिलेगा परमानेंट सॉल्यूशन। तो इसका मेन कारण होता है एडिनॉइड्स। आप जब अपने बच्चे का एक्सरे एडिनॉइड्स करवाओगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे एडिनॉइड्स का साइज बढ़ा हुआ है। ये जो होते हैं वो होते हैं एडिनॉइड्स। ये जो है उसका सांस का रास्ता है, जहां से बच्चा सांस लेता है। ये रास्ते में बीच में एडिनॉइड्स आते हैं। जब बच्चे सो जाते हैं तब ये जो आगे की दीवार होती है वो पीछे की तरफ आ जाती है और एडिनॉइड्स का साइज ऑलरेडी बढ़ा होने के कारण ये रास्ता बंद हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है। इसके कारण जो नाक के सिक्रीशंस है वो यहीं पे जमा रहते हैं। बच्चा सांस नहीं ले पाता और बच्चा खांसी करके उठ जाता है। बच्चों में जो सर्दी खांसी होती है उसके मेनली 2 कारण होते हैं। एक होता है इन्फेक्शन, एक होता है एलर्जी। अगर बच्चे को बुखार नहीं आ रहा है और बच्चा दिन भर ठीक रहता है और सिर्फ रात को ही खांसता है तो मतलब ये इन्फेक्शन की खांसी नहीं है, ये एलर्जी की खांसी है। ऐसे केस में आपको ये 3 दवाइयां देनी है। सबसे पहली है एंटी एलर्जिक दवाई मॉन्टेक किड। ये आपको 1 चम्मच सुबह शाम 2 टाइम पिलानी है। दूसरा है ऑट्रिविन पीडियाट्रिक नेजल ड्रॉप्स। 2-2 बूंद दोनों नाक में डालना है सुबह और शाम 2 टाइम। ये ड्रॉप्स डालते ही बच्चे के नाक में जितना भी कंजेशन है विद इन 5 मिनट्स के अंदर क्लियर हो जाता है और बच्चा अच्छे से सांस ले पाता है। नेजल ड्रॉप्स डालने के एग्जैक्ट 10 मिनट के बाद आपको ये नेजल स्प्रे मारना है। यह है एलेग्रा नेजल स्प्रे। ये दोनों नॉस्ट्रिल में 1-1 स्प्रे मारना है। जैसे ही आप स्प्रे मारोगे अंदर का जो सूजन है, इडिमा है, वो कम हो जाएगा। पीछे जो एडिनॉइड्स है वो थोड़े श्रिंक हो जाएंगे। पूरा जो सांस का रास्ता है वो पूरा खुल जाएगा और बच्चा अच्छे से सांस ले पाएगा।